अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कमबैक मास्टर POF, ठीक है, लोडेड चेम्बर इंडिकेटर, ठीक है। तो जनाब टेस्ट फेयर इंशाल्लाह। थोड़ा सा भी दे दो यार, थक भी गए यार। ये लीजिए जनाब हमारा कमबैक मास्टर, ठीक है। ये लंबी मैगजीन, टेस्ट फेयर, क्रोम बैरल, ठीक है। इंशाल्लाह देखो देसी गोली का ये जो हाल होता है ना, मैं यकीन करो बड़ा खफा हो जाता हूँ यार, इतना खफा हो जाता हूँ अपने पिस्टल पे। लेकिन क्या करें, मजबूरी भी है। और इसमें ये कलर भी कर दिया है, ठीक है। उमर, ये मंडी बहुद्दीन भाई उमर, और ये भी 17 का ओरिजिनल लगा दिया है। चलो जी, अल्लाह इसमें खैर और बरकत अता फरमाए। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।